राधे राधे दोस्तों, ये देखो, ये है रॉयल इनफील्ड मीटियोर। और इसमें क्या है, ये गाड़ी ज़्यादा चली नहीं है। ये देखो 16,109 किलोमीटर चली है। और इसमें आवाज़ आ रही है इंजन में, देखो क्या आवाज़ है, देखो। ऐसा लग रहा है जैसे मेन बेरिंग आवाज़ कर रहे हैं इसके। इन वाले मॉडलों में जैसे मेन बेरिंग आवाज़ कर रहे हैं, इन मॉडलों में मेन बेरिंग की समस्या बहुत है। ये जो जे सीरीज़ वाला इंजन आया है, इसमें मेन बेरिंग की बहुत आवाज़ है। अभी हमने पीछे क्लासिक का भी किया था, 5-5.5 हज़ार किलोमीटर चली थी वो। इसका क्लच कवर खोलते हैं, आरएच कवर ये, और फिर खोल के दिखाते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है, और फिर कस्टमर को बताते हैं। ठीक है ना, वीडियो में बने रहें। कर देना हल्का।